हंडी प्लीज़ पिक अप द फोन। हंडी कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। हंडी प्लीज़ पिक अप द फोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आदिल और मैं लेकर आया हूँ हंडी नाम की रिंगटोन। हंडी आपको रिंगटोन कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। HANDE इस नाम का स्पेलिंग थे। तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, आपका ही चैनल है, आपके भाई का चैनल है, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब